मशीन जांचती है कि मुर्गियों ने अंडे दिए हैं या नहीं, और अगर उसे पता चलता है कि किसी ने अंडे नहीं दिए हैं तो वो मुर्गी को उठाकर खाने के लिए भेज दिया जाता है। लेकिन जब इस मुर्गी की बारी आती है तो वो डर जाती है क्योंकि उसने अभी तक अंडा नहीं दिया था। शुक्र है कि मशीन उसी समय बंद हो जाता है। जब वो वापस जा रही थी ये जानते हुए कि कल क्या होगा, तभी तीनों मुर्गियों एक योजना सोचती है। ये मुर्गियां पूरी रात मिट्टी से नकली अंडा बनाने का काम करते हैं। बेवकूफ मुर्गी मशीन के साथ खिलवाड़ करती है और मैकेनिक मुर्गी सब कुछ एक साथ जोड़ देती है। अगले दिन जब सभी लोग लाइन में खड़े होते हैं तो वो दुखी मुर्गी को आश्वस्त करते हैं और नकली अंडा फेंक देते हैं। अंडा मशीन से गुजरता है क्योंकि इसकी जांच की जा रही है। जैसे ही इसकी जांच की जा रही है उसके सभी दोस्त उसे देखकर हाथ हिलाते हैं और उसे पता चलता है कि अंडा गायब हो गया है। फिर उसे खूबसूरत खेत का आनंद लेने के लिए आजाद कर दिया जाता है।